सबसे पहले तो धन्यवाद करते हैं सारी संगत का मोर्चे का जिन्होंने लगातार तीन साढ़े तीन महीने से लगातार आवाज उठाई है हमारी रिहाई के लिए बहुत लंबे टाइम तक रेलवे ट्रैक भी जाम रखा है एक महीने से मेरे को लगता है शायद इतिहास में ना इतना लंबा टाइम किसी की रिहाई के लिए बंद हुआ होगा उसके बाद चाहे एम का गिराव हो गया एम का गिराव हो गया और उसके बाद जो कल की कॉल है वो भी सबने बहुत अच्छे तरीके से निभाई तो सबका धन्यवाद करना चाहते हैं और अपने वकील साहिबान का रोहित जैन जी का जो पिछले पाँच साल से हमारी लड़ाई लड़ रहे हैं तो सबका धन्यवाद है ये लड़ाई लड़ते रहेंगे ठीक है किसानी की लड़ाई है अपने हकों की लड़ाई है सचक की लड़ाई है बबे नानक ने सिखाया हुआ है, भी हाँ अपने सचक पीछे लड़ना है ठीक है और सचक पीछे अगर लड़ाई की लड़ाई के पीछे मरना भी पड़ गया सीध भी होना पड़ गया तो सीध भी हो जाएंगे और पीछे हटने का सवाल पैदा नहीं होता किसानी की लड़ाई ताल हाँ। ताल हाँ। लड़ाई और एम एस पी गारंटी कानून और कर्जा मुक्ति की लड़ाई ऐसे ही लड़ते रहेंगे जो भी आगे कोल होगी जैसे पहले पगइया ऐसी सिर चढ़ के पूरा उसे अपना सारी कोलों को ऐसे ही पूरा करेंगे सारे के सारे रल मिल तो सबका धन्यवाद मुसीबतें जेल है जी जेल जेल की तरीके से काटते हैं मुसीबतें हैं मुसीबतें भी अब इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं किसानों की लड़ाई लड़ तो मुसीबतें भी झेलनी पड़ती है बाकी बाबे नान के फलसफे अंदर चल रहे हैं अंदर सारे भाई हैं एक दूसरे के ठीक है एक थाली में खाना खाते हैं सारे के सारे है ना तो ये तो बाबे नानक ने सिखाया भी हाँ मनुष्य मनुष्य का साथी है मनुष्य के दुख सुख में सहयोग करना है ना तो अंदर भी ठीक है माहौल बढ़िया है पर है भी ये भी थोड़ी जो भी है दिक्कतें हैं ना जेल का जो जैसी जेल होती है जेल तो जेल की तरह ही होती है ना तो कोई दिक्कत नहीं है कोई हौसले में कमी नहीं आई हमारे है ना वैसे ही हौसले बुलंद हैं जैसे पहले यहाँ से अंदर गए थे ना या फिर संभू मोर्चे भी होते थे ऐसे ही हौसले आ जाए बाकी कल हौसला कल की रैली के अंदर जब भाषण देंगे तो हौसला पूरा दिखाएंगे दोबारा तो लेकर तो ये कहना चाहते हैं कुछ कौम के अपनी कौम के है ना जो गद्दार है ना जो अंदर लगे हुए हैं ना चाहे वो सी के अंदर हो गए नाम भी लेना चलो छोड़ दो क्या लेना नाम है ना जो सी इंस्पेक्टर हैं पता ही है सबको उनका है ना जिन्होंने पहले भी करनाल के अंदर जो लाठी चार्ज किया था किसानों के ऊपर ठीक है वो कौम के गद्दार हैं ना उन्होंने जो थर्ड डि, थर्टी डिग्री किया है जो पर्सनल कुंदक निकालते हैं ना तो हैं कौम के कदार कोई दिक्कत नहीं है कि फिर क्या हो गया कुछ भी कर लिया हमारे साथ हमारे हौसले थोड़ी डाउन कर सकते हैं ठीक है जेलें काट ली ठीक है सद्ध, सद्ध भी सैली है ना पर हौसले में कोई कमी थोड़ी है हमें ड्रा थोड़ी दी है उन्होंने या कोई हमें झुका थोड़ी दिया है कोई पीछे थोड़ी हटा दिया है हमें बिहार इस काम से हमें पीछे हटा देंगे दस बार और सामने जेल है यहाँ पे माथा टेक के जाते हैं अगर सारी उम्र की जेल काटनी पड़गी ना अपने सच्चा के लिए सारी उम्र काट के चला जाऊंगा पर पीछे हटने का सवाल पैदा किसानों को मैसेज है जी कल के लिए कल सतारह तारीख को अनाज मंडी के अंदर ज्यादा से ज्यादा संख्या में पहुंचे सबका धन्यवाद भी करना है और आगे की जो रणनीति है दिल्ली कूच की वो भी बनानी है सबने रल मिल के और अपने हक सच की लड़ाई लड़नी और सारे कीर्ति लोगों हथ बेनती बाबा जी बद तो बह अपना संख्या चलन सतारह तरीक नाज मंडी एस पीकर का जो प्रोग्राम था वो कैंसिल कर दिया गया है लेकिन जो मंडी का प्रोग्राम है वो वैसे ही होगा वहां पर नवदीप जलवेड़ा धन्यवाद करने के लिए पहुंचेंगे और बड़ी संख्या में किसान वहां पर पहुंचेंगे और उसके बाद फिर शंभू मोर्चे तक नवदीप को लेकर दोपहर के बाद एक बजे के आसपास लेकर जाया जाएगा और कल किसान बड़ी संख्या में वहां पर पहुंचेंगे और अपने आंदोलन को मजबूत करने के लिए आगे की रणनीति बनाने के लिए और सभी साथियों का हम धन्यवाद करना चाहते हैं जिन्होंने अपनी दिन रात मेहनत करके इस आंदोलन को मजबूत किया और नवदीप को जेल से बाहर ले आने के लिए जिन जिन साथियों ने जिन जिन किसान साथियों ने किसान संगठनों ने किसान मजदूर मोर्चा और एस के एम नॉन पोलिटिकल दोनों फॉर्मों ने जो काल दी है हम अपनी ज्बंदी बी के यू शहीद भगत सिंह की तरफ से उनका भी धन्यवाद करना चाहते हैं उन्होंने एक पूरे हरियाणा पंजाब के अंदर माहौल तैयार किया और जिसके बदौलत प्रेशर पड़ा सरदार सरकार के खिलाफ और हमारे साथी को सरकार को रिहा करना पड़ा